यह है दुनिया का सबसे बड़ा मधुमक्खी का छत्ता। मजाक से हटके जो ऊंचे ऊंचे पहाड़ों में पाया जाता है और इस शहद को निकालना दुनिया का सबसे मुश्किल काम है, क्योंकि एक दो नहीं लाखों मधुमक्खियां इसके आसपास मंडराती रहती हैं। और आप अगर बिना सेफ्टी के यहाँ चले गए तो उबले हुए अंडे की तरह फुला देगी ये काट काट के। लेकिन एक ऐसा हथियार है जिससे मधुमक्खी बहुत ज्यादा डरती है और उसको देख के बहुत दूर भाग जाती है। और उस हथियार का नाम जानने से पहले अगर आप कोई डंक मारने वाले मधुमक्खी नहीं हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जो एक इंसान है, मधुमक्खी नहीं। वो हथियार है धुआं, जिसको देख के मधुमक्खी बहुत दूर भाग जाती है। बाकी आपको किस जानवर से डर लगता है नीचे कमेंट्स में बताओ।